भैया मेरे लिए एक जूता दिखाइएगा। हाँ दे रहे हैं, ये देखिए। हाँ भैया ये सही है, इसको दे दीजिए। कितना का है भैया? 800 रुपए का है भैया। अच्छा दीजिए। और अभी तो रुको, अरे काउंटर से 50 रुपए देना। अरे मन्नू भाई, अरे सुमंत भाई यहाँ। तुम्हारा ही दुकान है क्या भाई? हाँ भाई मेरा ही दुकान है। भाई तेरे दुकान से जूता लिए, कुछ डिस्काउंट करो। कौन सा जूता लिया है भाई ने? ये अच्छा ये भाई 1500 का है, 1000 रुपया लगेगा।